आज ना लंच में हम ट्राई करने वाले बढ़िया वाला हेल्दी फूड। वैसे ना तुम्हारे भाई को चटपटा खाना ही पसंद है, आज तुम्हारी रिकमेंडेशन से चलो हेल्दी फूड भी ट्राई करते हैं। भाई वैसे ना इनके मेन्यू में काफी सारी चीजें थी, लेकिन मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता, तो मैं ना रैंडमली ये डिश ऑर्डर कर देता हूँ। भाई इस डिश का नाम था कॉटेज चीज मील। भाई ग्रिल पनीर के ऊपर काफी सारी कॉटेज चीज डालकर इन्होंने ब्राउन राइस के साथ सर्व करा था, एंड लिटरली में इसका टेस्ट तो मुझे काफी पसंद आया। जिसके बाद हमने ट्राई करा इनका मिक्स सॉस पेनी पास्ता, एंड अपेरेंटली भाई ये हेल्दी के साथ ना काफी ज्यादा टेस्टी था। भाई सही लगा मुझे यार इनका कॉन्सेप्ट। आज के लिए ना बहुत हेल्दी फूड हो गया। इसके बाद में भाई मैंने ये अनहेल्दी वॉफल भी ट्राई करा, लेकिन कुछ भी कहो भाई जो मजा इसमें है ना वो किसी में भी नहीं है। नेक्स्ट कमेंट बता देना क्या ट्राई किया जाए।